हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल इजी लर्निंग विथ यथार्थ। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी हेल्दी एंड सेफ होंगे। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ वॉवेल यू। साउंड ऑफ यू बी उब एंड यू जी उग। आप जब भी वॉवेल यू का उच्चारण करेंगे तो इसमें देखिए लास्ट में क्या आएगा, उब। देखिए, और इसका उच्चारण जब करेंगे तो लास्ट में आएगा उग। यू वॉवेल देखिए बीच में लगे हुए हैं अल्फ़ाबेट्स के। क्यों? क्योंकि हम वॉवेल यू पढ़ रहे हैं। टी यू बी टब, सी यू बी कब, जे यू जी जग, एम यू जी मग, सी यू बी कब, डी यू बी डब, एच यू बी हब, एन यू बी नब, आर यू बी रब, टी यू बी टब, बी यू जी बग, एच यू जी हग, जे यू जी जग, एम यू जी मग, आर यू जी रग, टी यू जी टग। साउंड ऑफ यू एन अन एंड यू टी उत। यहाँ चित्र भी दिया गया है, देखिए बच्चों। जी यू एन गन, एन यू एन नन, एच यू टी हट, एन यू टी नट, एस यू एन सन, बी यू एन बन, जी यू एन गन, एन यू एन नन, आर यू एन रन, एफ यू एन फन, बी यू टी बट, सी यू टी कट, एच यू टी हट, जी यू टी गट, एन यू टी नट, आर यू टी रट। साउंड ऑफ यू पी अप एंड यू डबल एल उल। देखिए, सी यू पी कप, पी यू पी पप, बी यू डबल एल बुल, एफ यू डबल एल फुल, सी यू पी कप, पी यू पी पप, जी यू पी गप, डी यू पी डप, एस यू पी सप, एच यू पी हॉप, बी यू डबल एल बुल, एफ यू डबल एल फुल, डी यू डबल एल डुल, पी यू डबल एल पुल, एन यू डबल एल नूल, के यू डबल एल कूल। अब आइए बच्चों, हम लोग वर्कशीट की मदद से यू वॉवेल को अच्छे से समझें। इन सर्कल द फोनिक साउंड ऑफ यू। इनमें आपको उन्हीं वर्ड पे सर्कल बनाना है, गोला बनाना है, जिसमें यू साउंड आपको दिखे। पढ़िए, आर यू एन रन, यस, इसमें हमारा यू है इसलिए हम इस पे गोला बनाएंगे। सी ओ टी कॉट, नहीं। पी यू टी पुट, हाँ, ये हमारा यू साउंड है इसलिए हम इस पे गोला बना दिए। टी यू बी टब, ये भी है इसलिए हमने इस पे भी गोला बनाया। एच ए डबल एल हाल, नहीं। यम यू जी मग, ये वॉवेल यू साउंड है इसलिए हमने इस पे गोला बनाया। बी आई टी बीट, एन यू टी नट, इस पे भी हम गोला बनाएंगे। आर यू जी रग, इस पे भी हम लोग गोला बनाएंगे। टी यू जी टग, इस पे भी हम गोला बनाएंगे। सी ए टी कैट, जी यू एन गन, गन पे हम गोला बनाएंगे। एस यू एन सन, ये भी यू साउंड है। पी आई टी पिट, पी यू डबल एल पुल, इस पे भी हम गोला बनाएंगे, ये भी हमारा यू साउंड है। एच यू टी हट, हट भी हमारा क्या है, फोनिक साउंड ऑफ यू है। एन यू टी नट, इस पे भी हम गोला बनाएंगे। सी यू बी कर्व, ये भी हमारा यू साउंड है। पी ई एन पेन, डी आई पी डीप, बी यू डबल एल बुल, ये क्या है बच्चों, यू साउंड है। जे यू जी जग, ये भी हमारा यू साउंड है। जी यू यम गम, ये भी हमारा यू साउंड था। डी ओ जी डॉग, एच यू टी हट, ये भी हमारा यू साउंड था। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अब कुछ और वर्कशीट को देखते हैं। लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स। देखिए बच्चों, यहाँ पे नीचे फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, जिसमें आपको चित्र देखकर जो शब्द आएगा, जो वर्ड्स आएंगे उसे भरने होंगे। देखिए, द गर्ल हैज़ ए,
गर्ल हैज़ ए, गर्ल के पास क्या है, तो ये क्या दिख रहा है आपको, कप। तो हम यहाँ पे क्या भरेंगे, CUP कप। हमने यहाँ पे क्या भरा, CUP कप। आई लाइक टू ईट, हमें खाने में पसंद है, क्या पसंद है, ये क्या है, नट। तो हम यहाँ पे क्या भरेंगे, NUT नट। शी इज आउट ऑफ द, वह बाहर है, किससे बाहर है, ये क्या है, हट है। HUT हट, हट मीन्स झोपड़ी। द पप इज इन द, पप कहाँ पे है, तो कहाँ पे है, ये क्या है, टब। TUB टब, पप जो है वो टब के अंदर है। आई होप आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आई होगी और आपने यू साउंड वाले वर्ड को अच्छे से पढ़ा और समझा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय बच्चों, बाय फ्रेंड्स।